तो हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से हमारे ऑल टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि iFalcon कंपनी का ये टीवी है और iFalcon और TCL के टीवी एक ही होते हैं, एक ही इनका मदरबोर्ड होता है। तो दोस्तों इस मदरबोर्ड में, इस टीवी में प्रॉब्लम क्या थी कि यहाँ पर हमारे स्पीकर लगे हुए थे जिनमें से बिल्कुल भी आवाज़ इसमें नहीं आ रही थी। दोस्तों आप इसमें फंस जाएंगे, इस वाले मदरबोर्ड में अगर ऑडियो नहीं आएगी तो। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, कृपया पूरी देखें और बहुत अच्छी तरीके से मैं समझाऊंगा और आपको समझ में भी आ जाएगा, बस लास्ट तक बने रहें। तो देखो दोस्तों, यहाँ पे क्या हमारे स्पीकर के जैक होते हैं, ये रहे, ये वाले है ना, ये यहाँ पे होते हैं। अब यहाँ पे क्या है, आवाज़ नहीं आ रही थी बिल्कुल भी। अब आवाज़ नहीं आ रही थी, ऑडियो आईसी ये है, ऑडियो आईसी हमने चेंज करके देख ली, ये देखिए ऑडियो आईसी हमने चेंज करके देख ली, पर फिर भी उससे कुछ फ़ायदा हुआ नहीं दोस्तों। कंडीशन वैसी की वैसी ही थी। फिर हमने क्या करा दोस्तों कि हमें ये देखिए, ये हमारा जैक है, हेडफोन जैक, हमें यहाँ से उठाना था, लेफ़्ट राइट उठाना था, हमें प्री उठाना था। पर दोस्तों हम यहाँ से उठा तो लिया हमने, पर उसमें ऑडियो तब आ रही थी जब हम इसके अंदर में ऑक्स केबल जो हम जैक इसमें इनपुट कर रहे थे, तब यहाँ पे हमें प्री मिल रहा था। अब दोस्तों 24 घंटे तो हम उसमें लगाए नहीं रख सकते हैं। अब हमें ये क्या है, यहाँ से निकालना भी था। अब मैं अभी आपको ये देखिए, ये इस टाइप का हम अगर इसको यहाँ पे अंदर यूँ लगा रहे थे, तब जाके हमें क्या है कि यहाँ पे ऑडियो आनी मिल रही थी। अब ऑडियो मिल रही थी तो हमने यहाँ पे लगाया, तो यहाँ से हमें आउटपुट मिल रहा था काफ़ी अच्छे तरीके से, ये स्पीकर चलने लग गए थे। पर जैसे ही मैं इसको निकालता तो ये फिर से बंद हो जाती, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे वो जो सर्किट लगा रहता है ना, देखिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हमारे ट्रांजिस्टर होता है एक 3 टांग का। अब ये सर्किट ऐसे बनाया जाता है कि हम यहाँ पे इनपुट देंगे तो वो क्या उधर से सर्किट को कट आउट कर देगा और यहाँ पे हमें प्री मिलने लग जाएगा। तो दोस्तों, और दूसरा रास्ता ये था, अगर हम इस जैक को ही यहाँ से हटा देते तो भी हमें ये प्री मिल जाता, पर हमने ऐसा नहीं किया। सिर्फ 3 टांग का एक छोटा सा हमने यहाँ पे ट्रांजिस्टर हटा दिया और हमें यहाँ पे प्री मिलने लग गया। उससे क्या हमारे स्पीकर बजने लग गए। अब दोस्तों एक दिन चलने के बाद में यहाँ से ऑडियो चली गई, बिल्कुल भी यहाँ पे हमें आवाज़ नहीं आ रही थी। हमें लगा कि ऑडियो आईसी की दिक्कत है, फिर हमने ये ऑडियो आईसी भी चेंज करी दोस्तों, उससे भी कुछ नहीं हुआ। फिर ये देखिए, फिर यहाँ पे ऑडियो कैसे आई, हमने ये भी निकाल रखा है, फिर भी नहीं आ रही थी दोस्तों। कुछ देर चला टीवी, फिर उसके बाद आवाज़ चली गई। फिर हमने क्या करा, ये देखिए ये आईसी है ना, इस आईसी को मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ अच्छे से। ये देखिए, इस आईसी की इधर से पिन अगर आप गिनेंगे तो इधर से इसकी 5 नंबर पिन SDA है। ध्यान से सुनना दोस्तों, और इस आईसी का नंबर भी मैं आपको बता देता हूँ, AD82 और 587D दोस्तों, ये इसका आईसी का नंबर है। और इसकी इधर से अगर हम गिनेंगे तो इसकी 5 नंबर पिन SDA है, 6 नंबर पिन SCL है और 7 नंबर पिन इसकी रीसेट पिन है। तो दोस्तों रीसेट पिन पर तो 3.3 वोल्ट आ रहे थे, पर दोस्तों इसके बगल वाली पिन यानी कि 6 नंबर पिन पे हमें SCL की पिन पे हमें 3.3 वोल्ट नहीं मिल रहे थे। इसी वजह से ये क्या कर रहा था कि यहाँ पे डिजिटल ऑडियो आ रही थी, पर ये इस ऑडियो जैक को नहीं दे पा रहा था। इस वजह से हमारा यहाँ पे नहीं दे पा रहा था, इसी वजह से हमारा ये ऑडियो बोर्ड भी काम नहीं कर रहा था। तो दोस्तों हमने क्या किया कि जो हमारा रीसेट वाली पिन थी, जहाँ पर 3.3 वोल्ट आ रहे थे, उसके बगल वाली पिन हमारी SCL की पिन थी, तो हमने दोनों को शॉर्ट कर दिया। तो रीसेट वाली पिन से वोल्टेज जो 3.3 आ रहे थे वो SCL पर भी जाने लगे और ये आईसी ने ऑडियो यहाँ पर भेजना स्टार्ट कर दिया। यहाँ से फिर हमने तुरंत प्री उठा के अपने ऑडियो बोर्ड को दे दिया और यहाँ से स्पीकर चकाचक बज रहे हैं, एकदम मस्त तरीके से बज रहे हैं दोस्तों। मैं अभी आपको इसमें गाना नहीं बजा के दिखा सकता हूँ, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पे कॉपीराइट आ जाता है। और ये जानकारी कैसी लगी आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फ्रेंड्स।